ଆପଣ ମାନେ ଯଦି ଏହି 12 ଦିନର ଟାଇମ୍ ଟେବୁଲକୁ ଯଦି ଆପଣ ଫଲୋ କରିବେ ତେବେ ମୁଁ 100% କହିପାରିବି ଯେ ତୁମର ଏହି ଏକ୍ଜାମିନେସନରେ 180 ରୁ 100% 150 ପ୍ଲସ୍ ଆସିବ, କନଫର୍ମ ଆସିବ। NAMMS ବୃତ୍ତି ପରୀକ୍ଷା 2022 ଅର୍ଥାତ୍ ନ୍ୟାସନାଲ୍ ମିନ୍ସ କମ୍ ମେରିଡ୍ ସ୍କଲାରସିପ୍ 2022 ଯାହାକି 30 ଜାନୁଆରୀ 2022ରେ ହେବାକୁ ଯାଉଅଛି। ତ ତୁମମାନେ ବହୁତ ଉତ୍କଣ୍ଠିତ ଥିବ, ବହୁତ ଖୁସି ବି ଥିବ ଯେ ଏକ୍ଜାମିନେସନ୍ ପାଖେଇ ଆସିଯାଇଛି, କିନ୍ତୁ ତାହା ଯେ ତୁମକୁ ପ୍ରିପାରେସନ୍ ମଧ୍ୟ କରିବାର ଅଛି। ତ ସେ ପ୍ରିପାରେସନ୍ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ଆମେ ପ୍ରଥମେ ବୁଝିବା ଦରକାର ଯେ ପ୍ରକୃତରେ NMMS ବେଲେ କ'ଣ ସେ ଜିନିଷଟା। ଯଦି ଆମେ ପ୍ରକୃତରେ NMMSର ଅର୍ଥ ବୁଝିନଥିବା, ତା'ର ସିଲାବସ୍କୁ ଆମେ ଜାଣିନଥିବା, ତେବେ ଆମେ ଠିକ୍ ଭାବରେ ଆମର ଲକ୍ଷ୍ୟସ୍ଥଳରେ ପହଞ୍ଚି ପାରିବା ନାହିଁ ବା ଆମେ NMMSକୁ କ୍ରାକ୍ କରିପାରିବା ନାହିଁ। ତ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆମେ NMMS କ'ଣ ତାହା ଜାଣିବା ନିହାତି ଆବଶ୍ୟକ। ତ ନମସ୍କାର ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ଅଜିତ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସାର୍ପ ଲର୍ଣ୍ଣର ଏଜୁକେସନ୍ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି। ଭିଡ଼ିଓ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ହିଁ କହିରଖୁଛି ଯେ ଯେଉଁମାନେ ଏହି 12 ଦିନର ଟାର୍ଗେଟକୁ ଯେଉଁମାନେ ନିହାତି ରୂପେ ଫୁଲଫିଲ୍ କରିବେ ସେମାନେ 100% NMMSକୁ କ୍ରାକ୍ କରିପାରିବେ, ଆଉ ଅତି କମ୍ରେ 150 ମାର୍କ ତ ନିହାତି ଆଣିପାରିବେ। ମନେରଖ, ଯଦି ତୁମେ 120ରୁ ଯଦି ଏଭବ ଆଣି ଦେଉଛ, ମୁଁ ସ୍ପେଶାଲି ଜେନେରାଲ ପିଲାମାନଙ୍କ କଥା କହୁଛି, ଓକେ, ଜେନେରାଲ ପିଲାମାନଙ୍କ କଥା କହୁଛି, ଯଦି ଜେନେରାଲ ପିଲାମାନେ ଯଦି 120ରୁ ଏଭବ ଆଣି ଦେଉଛନ୍ତି ତେବେ ସେମାନେ ନିଜେ ନିଜେ ସିକ୍ୟୁର ବୋଲି ଫିଲ୍ କରିବେ ଏହି NMMSରେ। ଆଉ ଯେଉଁମାନେ SC ST ରୁ ବିଲଙ୍ଗ କରୁଛ ସେମାନେ 90 ପ୍ଲସ୍ ଯଦି ଆଣିଦେବେ ତ ସେମାନେ ଆରାମସେ NMMS ପାଇଯିବେ। ତେଣୁ ନିହାତି ରୂପେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ପୁରା ଷ୍ଟାର୍ଟିଂରୁ ନିହାତି ରୂପେ ଲାଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖ, ବଢ଼ିଆ ବଢ଼ିଆ ଟିପ୍ସ ପାଇବ। ଅତି କମ୍ ସମୟରେ କିପରି ଏହି ମାତ୍ର 12 ଦିନ ମଧ୍ୟରେ ତୁମେ କିପରି ସକ୍ସେସ୍ ହୋଇପାରିବ ତାହା ମୁଁ ଆଗାମୀ ଟାଇମ୍ରେ କହିବାକୁ ଯାଉଅଛି, ତେଣୁ କେହି ମଧ୍ୟ ସ୍କିପ୍ କର ନାହିଁ। ତ ସର୍ବପ୍ରଥମେ ଆମେ ଜାଣିବା ଯେ ଏହାର ସିଲାବସ୍ କେଉଁ ପ୍ରକାର ଅଟେ ବା ଏହାର ଏଥିରେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଥାଏ। ମୁଖ୍ୟତଃ ଦେଖ, ଏଥିରେ ମୁଖ୍ୟତଃ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ପେପର୍ ଆସିଥାଏ, ପେପର୍ 1, ପେପର୍ 2। ପେପର୍ 1କୁ ସାଧାରଣତଃ ଆମେ କହିବା ମେଟ୍, ଯାହାର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ମେଣ୍ଟାଲ୍ ଏବିଲିଟି ଟେଷ୍ଟ, ଯେଉଁଥିରେ 90 MCQ ଟାଇପ୍ର ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିବ। ଠିକ୍ ସେ ପ୍ରକାର ପେପର୍ 2 ହେଉଛି ଆମର ସେଟ୍ ସ୍କଲାଷ୍ଟିକ୍ ଆପ୍ଟିଟ୍ୟୁଡ଼୍ ଟେଷ୍ଟ, ଯେଉଁଥିରେ କେବଳ ସବଜେକ୍ଟ ମାନେ ଯେଉଁ ବିଜ୍ଞାନ, ଗଣିତ, ସମାଜ ବିଜ୍ଞାନର ବହୁତ ଗୁଡ଼ିଏ ପ୍ରଶ୍ନ ନମ୍ବର ହେଉଛି 90 ଆସିବ। ତ ମେଟ୍ରୁ 90 ଏବଂ ସେଟ୍ରୁ ମଧ୍ୟ 90 ଆସିବ। ଯେଉଁ ମେଟ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ମାନସିକ ଦକ୍ଷତା, ଅର୍ଥାତ୍ ମେଣ୍ଟାଲ୍ ରିଲେଟେଡ଼୍, ମିନ୍ସ ତୁମମାନଙ୍କର ମସ୍ତିଷ୍କ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ସମୟରେ କେଉଁ ପ୍ରକାର ଚିନ୍ତା କରେ, ସେ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ର ସମାଧାନ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ କେଉଁ ପ୍ରକାର ତୁମ ମନ ତୁମକୁ ସାହାଯ୍ୟ କରେ, ତାହାକୁ ମାପିବା ପାଇଁ ଏହି ମେଟ୍ ଟେଷ୍ଟ କରାଯାଇଥାଏ। ଯେଉଁ ସେଟ୍ ଅଛି ପିଲାମାନେ, ଏଥିରେ ବିଜ୍ଞାନ, ଗଣିତ ଆଉ ସାମାଜିକ ବିଜ୍ଞାନରୁ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିବ। ମୁଖ୍ୟତଃ ବିଜ୍ଞାନରୁ ଆସିବ 35 ପ୍ରଶ୍ନ, ଗଣିତରୁ ଆସିବ 20 ଏବଂ ସାମାଜିକ ବିଜ୍ଞାନରୁ ଆସିବ 35। ଠାରୁ 35 ନମ୍ବର ଥିବ ନିହାତି ରୂପେ ବିଜ୍ଞାନ, ତା'ପରେ 36 ରୁ 55 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିବ ଗଣିତ, 56 ରୁ 90 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଥିବ ସାମାଜିକ ବିଜ୍ଞାନ। ଓକେ, ତ ଏ ଜିନିଷଟା ହେଉଛି NMMS ଅଟେ। ଏହି NMMSର ପ୍ରିପାରେସନ୍ ପାଇଁ ପିଲାମାନେ ଆମକୁ ପ୍ରତିଦିନ ଆଉ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଦିନ ମିନିମମ୍ 10 ରୁ 12 ଘଣ୍ଟା ଆମକୁ ନିହାତି ପଢ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଏହି ଲାଷ୍ଟ 12ରେ, ବୁଝିପାରୁଛ। ସ୍ପେଶାଲ ଯଦି ମୁଁ ମେଡ୍ କଥା କହିବି ପିଲାମାନେ, ଆମ ଚ୍ୟାନେଲରେ ମେଡ୍ ପାଇଁ ଅଲରେଡ଼ି 15 ରୁ 18 ଭିଡ଼ିଓ ଅପଲୋଡ଼ ହୋଇସାରିଛି, ଯାହାକି ତୁମର NMMSର ଯେଉଁ ସିଲାବସ୍ ଓରିଏଣ୍ଟେଡ଼୍ ଅଟେ, ମିନ୍ସ ମେଟ୍ରେ ମିନ୍ସ MAT ରେ ଯେଉଁ ଟାଇପ୍ର ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିବାର ପସିବିଲିଟି ଅଛି, ଯାହାକି ପ୍ରିଭିୟସ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ଆସିଥିଲା, ତାକୁ ବେସ୍ କରିକିରି ପାଖାପାଖି 15ରୁ 20 ବା 15ରୁ 18 ଭିଡ଼ିଓ ବନାଯାଇଛି। ତ ନିହାତି ରୂପେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓର ଡେସିସନ୍ ବକ୍ସରେ ତା'ର ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଅଛି, ତ ତୁମେ ଭିଜିଟ୍ କରି ଏହି ମେଟ୍ର 15ରୁ 18 ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିଦେବ ତେବେ ତାହା ସାଫିସିଏଣ୍ଟ ଅଟେ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ। ଆଉ ସେଟ୍କୁ ଆମେ ପ୍ରିପେୟାର କିପରି ହେବା ତାହା ମୁଁ ଏବେ ଜଷ୍ଟ କହିବି। ତ ସେଟ୍ରେ ପିଲାମାନେ ମୁଖ୍ୟତଃ କେଉଁ କେଉଁ କ୍ଲାସ୍ର ପ୍ରଶ୍ନ ମୁଖ୍ୟତଃ ଆସିଥାଏ, ସେଥିରେ ମୁଖ୍ୟତଃ କ୍ଲାସ୍ 7, କ୍ଲାସ୍ 8 ଆଉ କ୍ଲାସ୍ 9 ଆଉ 10ର ମଧ୍ୟ ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଥାଏ। କିନ୍ତୁ ଯେଉଁ 90 ଯେଉଁ MCQ ଟାଇପ୍ର ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିଥିବ ତୁମର ସେଟ୍ ପେପର୍ରେ, ସେଥିରୁ ପାଖାପାଖି 70ରୁ 80% କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କେବଳ ଆଉ କେବଳ କ୍ଲାସ୍ 7 ଏବଂ କ୍ଲାସ୍ 8ର ବହିରୁ ସିଧାସଳଖ ଆସିବ। ଆଉ ବାକି ଯେଉଁ 20ରୁ ଯେଉଁ 30% ରହିଲା ତାହା ଆସିବ ତୁମର କ୍ଲାସ୍ 9ରୁ।
आ कि प्रश्न क्लास टेन्थ्रु मत आस ओके तो तुमको निहत रूपे क्लास सेवेन्थ और क्लास एइथ्र विज्ञान बही गणित बही आ सामाजिक विज्ञान बही सामाजिक विज्ञान अर्थ हो इतिहास और नगर विज्ञान ता सहित भूगोल ओके तो इतिहास नगर विज्ञान आ भूगोल जहाँ को आम सामाजिक विज्ञान बोली कहूचे तो पढ़ाक पड़ो तो मोटामोटी देखा गले विज्ञान गोटे गणित गोटे और सामाजिक विज्ञान तो तुमको जदि ये तीन टा पाठ जदि तीन टा बही जदि रेफर करदल क्लास सेवेन एवं क्लास एइथ्र तो तुमको सेट पेपर पर कौन सी प्रोब्लेम हम ना ओके जदि आम सेट आउ मेड को जदि आम कंपेरिजन करवा तेज आम देखा पाइबा जो मेड थाए बुझीपना मेन्टाल एबिलिटी टेस्ट थाए ता बहुत सहज अटे सेट तुलन तेणु मेट्रे तुमको एत अधिक प्रोब्लेम हम ना कि सेट्र अधिक प्रोब्लेम हम कहीं सेट्र सिलेबस बहुत अत्यधिक अटे तुम देखिपटे क्लास सेवेन और क्लास एइथ्र एत गुड़े बही तुमको पढ़वार अच्छी तो बर्तमान मुझे कहवाक जा तुम्हें किपर ये सेट पेपर को क्लीयर कर पूर्व आग ये देखिदि तुम्हें स्टार्टिंग ही 10 घंटार पर डे टार्गेट नहीं चलिया पड़ो ओके तुम्हें मानवाक पड़ो जो यही 12 दिन तुमको जमीती है पर डे 10 घंटा जब निहत रूपे पढ़ाक पड़ो तुम आगुरी पढ़ी कि न पढ़ी कौन पढ़ी कौन न पढ़ी ता मैटर कौन ये आगामी जो 12 दिन जो रहा ये 12 दिन तुम के पढ़ी आमती पढ़ी ता डिफाइन कर तुम्हें एनएमएमएस पाच ना पाउन आज मैंने मो कथा शुणिकी पर डे 10 घंटा रु 12 घंटा जब पढ़े मिनिमम तो 10 घंटा पढ़ा पड़ो तेज मुझ 100% कहीपरि निहत रूपे एनएमएमएस को क्राक करें ओके तो एनएमएमएस जब तुम क्राक कर पे मैंने तो कौन बेनिफिट अच्छे ए तुमको आगामी 4 वर्ष पर्यंत प्रतिमासक 1000 लेखे मिल वर्षक 12 मास मसक 1000 तो से हिसाब से वर्ष को 12000 टाँचा 4 वर्ष 48000 टाँग तुमको मिल आगामी 4 वर्ष पर्यंत मीनस क्लास 9th क्लास 10th 11th एवं 12th 4 वर्ष तुमको मिल ओके तो बर्तमान आम देखा 10 घंटा को आम किपरि डिवाइड करवा आमर पाठ पढ़ा को नहीं देख तुम्हें जो दिन 10 घंटा जो टार्गेट नल तो से पाने 2 घंटा तुमको निहत रूप रिविजन करा पड़ो आ 8 घंटा पढ़ाक पड़ो ओके तो ये 8 घंटे तुम जहाँ पढ़ी पे शोवा पूर्व 2 घंटा निहत रूप रिभाइज कर तुम्हें जदि रिभाइज न कर तेज एक्जामेशन को जब जीव से यहाँ किसी टोटाली मन नेणु रिविजन इज मोस्ट इंपोर्टां ओके रिडिंग अपेक्षा रिविजन टा अधिक गुरुत्वपूर्ण अटे तेणु कहीं ये जिनसटा को स्किप करना बुझिपार्च ताप देख जो पर डे जो 10 घंटू 2 घंटा रिविजन कर 8 घंटा पढ़ो से 8 घंटार पे मैंने आम 2 कैटेगरी करदे जहाँकि तुम यहाँ देखिपच 3 घंटा पढ़ मेड को आ 5 घंटा पढ़ सेट को मीनस मेन्टाल एबिलिटी टेस्ट आ स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट ये जो मेड्र जो कहला पे मैंने आर मुझे अलरेडी कही सारे जो 15-18 वीडियो अच्छी जहाँ को तुम्हें देखिपार जार लिंक यही वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स अच्छी तो जाकि देखिपार आ जो सेट रहा पे मैंने ये सेट्र मुख्यतः आपको मुझे 2 कैटेगरी कर गोटे हूँ मेथ आउ गोटे हूँ बलका बलकार कौटा जीव ना बलकार पे मैंने मुख्यतः जीव आम विज्ञान आ सामाजिक विज्ञान ये 5 घंटार पे मैंने तुम्हें गणित को पढ़े दब 2 घंटा आ बलका जो थे विज्ञान और सामाजिक विज्ञान रहा विज्ञान को दब 1.5 घंटा पे 1.5 अर्थ हूँ विज्ञान हम 1 घंटा 30 मिनिट और सामाजिक विज्ञान हम 1 घंटा 30 मिनिट ओके तो 1 घंटा 30 मिनिट 1 घंटा 30 मिनिट 3 घंटा गणित 2 घंटा 3-2 है 5 घंटा ये मेट हूँ 3 घंटा 5-3 8 घंटा ये 8 और रिविजन 2 घंटा 8-2 10 घंटा तो तुम्हें जदि यही 12 दिन पर्यंत यही 10 घंटा जब तुम मानने अनुकरण कर फलो कर तेज 100% तुम्हें निहत रूप स्कोर करके देन पे देख यही सिलेबस को तुम्हार सिलेबस एक्चुअली अच्छी कौन तो विज्ञान पे क्लास 7th अच्छी 17 चैप्टर क्लास 8th अच्छी 18 चैप्टर तो 17-18 कितना है पे 35 है गणित अच्छी 12 एवं क्लास 8th रे गणित अच्छी बीजगणित 10 जमीती 5 तो 10-5 है 15 आ टोटाल हो पाने 12-15 है 27 इतिहास अच्छे पे इतिहास 7 नगर विज्ञान 4 क्लास 7th रे एवं क्लास 8th रे इतिहास अच्छी 6 नगर विज्ञान 4 टोटल है 10 तो 11-10 पे 21 भूगोल 7 अच्छी क्लास 7th रो 5 अच्छी क्लास 8th रो तो 7-5 12 जदि मुझे केवल क्लास 7th रो ही सब जगह चैप्टर को कंटिन्यू मैंने काउंट करी टोटाल आस पे 47 चैप्टर
आ क्लास एथर जो काउंट करी आस 48 चैप्टर टोटल है पे 95 पंचाने चैप्टर है तुम टोटल क्लास सेवेन क्लास एथर मुझे केवल सेट पेपर कथ कौन स्कॉलास्टिक एप्टीट्यूड टेस्ट ओके तो यही पंचाने चैप्टर को पढ़ा आ किपर पढ़ा ता हूँ बड़ प्रश्नवाचक तो से गोटे 12 दिन गोटे मुझे टाइम टेबुल नहीं आस तो चल देखा से 12 दिन कौन टाइम टेबुल अच्छे देख यहाँ हूँ से 12 दिन टाइम टेबुल अटे एठा पे देखिदि ये जो तीन लिखी यहाँ हूँ पर डे 3 घंटा यहाँ 2 घंटा 1.5 रथ हूँ देढ़ घंटा मीनस 1 घंटा 30 मिनिट यहाँ मत 1 घंटा 30 मिनिट यहाँ हूँ 2 घंटा ओके तुम देख पे एक्जामिनेसन हम 30 तारीख से आसंता का हम 18 तारीख तो 18, 19, 20 यही हिसाब से पे डेट नहीं जाइए तो तुमको कौन करा पड़े पे प्रथम 4 दिन पी वाई क्यू को कवर कर पी वाई क्यूर अर्थ हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मीनस पूर्व वर्षर प्रश्न तुमको मिनिमम 2017, 2018, 2019, 2020 ये 4 वर्ष पे क्वेश्चन सेट को पूरा थारोली बराबर प्रैक्टिस करिया पड़ो तो तुम पे आगामी 4 दिन पर्यंत आपको पूरा कवर कर जमी प्रत्येक नंबर तुम मन रही जाइए उभय सेट और मेट्र बुझिपाच तो तुमको कौन कर 18 तारीख दिन 2017 क्वेश्चन पेपर को पूरा खत्म कर आ 19 तारीख में 2018 20 रे 2019 और 21 रे 2020 रो ओके तुम्हें जदि 4 वर्ष प्रीवियस क्वेश्चन जो आनालाइज करदेव तेज तुम मन में गोटे धारणा हो पारे जे एक्चुअली परीक्षा में कौ प्रकार प्रश्न आसीबो ओके देन तुम प्रिपेरेशन टा बहुत साहय कर तुमको क्राक करियर देन 22 रु आरंभ कर 29 तारीख पर्यटन पे यहाँ हूँ केते दिन काउंट कर दियो गोटे जोड़े 3टा, 4टा, 5टा, 6टा, 7टा, 8टा ये 8 दिन ये 8 दिन तुमको रिभाइज करियर अच्छी यहाँ जमी दिखाई जमी देख पे ये जो 3 घंटा कहला प्रतिदिन मैथ तुमको 3 घंटा पढ़े अच्छे ये 2 घंटा कह जाइए प्रत्येक दिन पे मैथ को तुमको 2 घंटा टाइम देवार अच्छे ओके ये कहला 1.5 घंटा 1 घंटा 30 मिनिट साइंस को प्रतिदिन 1.5 घंटा टाइम दब ठीक से प्रकार सोशल साइंस अच्छे ये SST रथ हो पे सोशल साइंस जहाँ आम सामाजिक विज्ञान बोली आम कहीपर SST रथ देन प्रतिदिन पे 2 घंटा तुम्हें दब रिविजन को रिविजन अर्थ कौन मनर 22 तारीख दिन कथ जी कह 22 तारीख दिन जो पढ़ी थी आपको रिभाइज कर राति शोला पूर्व आपको 2 घंटा ठीक से प्रकार प्रतिदिन तुम रिभाइज करके शोब देन पे मोस्ट इंपोर्टेंट हूँ 27, 28, 29 ये 3 दिन पे तुमको कौन करा पड़ो ना 3टा सांपल पेपर को प्राक्टिस करार अच्छे ओके अच्छा पे ये सब जिनस गुड़े पाइब कौ ना मुझे आशा करती निहतमें तुम मन पाखे NMMS रो गाइड थी तो से गाइड रे पे सैंपल पेपर प्राक्टिस दे था तो तुम्हें ताको प्राक्टिस कर 27, 28, 29 तो तुम्हें 30 तारीख जो एग्जामिनेशन दबो ता पूर्वर जो सैंपल पेपर को प्राक्ट कर दे तो तुम मस्तिष्क पूरा जान दे थे हाँ मत एक समय ये क्वेश्चन करार अच्छे ताको तुम्हें सेटअप हो पार ओके यापर देख मुझे तुमको ये कही विज्ञान टोटल केत आस पे ना क्लास 7 17टा क्लास 8 18टा टोटल है 35टा फिर गणित अच्छी केतटा ना 12, 15, 27 ना कि इतिहास अच्छी 11, 10, 21 आ भूगोल अच्छी 7, 5, 12 ये देख पे मुझे विज्ञान को गोटे धरवि गणित को गोटे धरवि इतिहास भूगोल को मुझे गोटे बोल धरवि तो देख विज्ञान है 35टा गणित है 27टा आ इतिहास भूगोल मिसिकी रोच 21 आ 12 मिसले हूँ पे 33टा बुझिपार्च तो इतिहास भूगोल जहाँ आम SST कहे ये हूँ 33 विज्ञान हूँ 35 आ गणित हूँ 27 तो देख मु कौन कली ना प्रतिदिन मैथ को माने मैथ रु 4टा लाख चैप्टर को एंड करने चेस्टा करी जेहतु मैथ्र के ना 27टा थी तो प्रतिदिन जब मुझे पे 4टा लाख शेष करी ये अच्छे केत दिन ना 8 दिन अच्छी तो आराम से 8 चौक 32टा मुझे सारीपरि कि मो पाखे तो अच्छे 27टा बुझिपार्च ना तो मुझे ट्राए करी प्रतिदिन ये 2 घंटा टाइम अति कम्रे 4टा चैप्टर सरवाई ओके तो 4टा चैप्टर कौटू कौ कि सर ना देख ये कहगला कौन ना क्लास 7 12टा अच्छी क्लास 8 15टा अच्छी तो प्रथम मुझे कौन करी ये जो क्लास 7 जो मैथ रहा आपको मुझे 3 दिन एंड करदेवि 4 तारिख 12 होपर जो 5 दिन मिलला से 5 दिन मुझ क्लास 8 सरबी तापर जदि कि जेस्टा टाइम बड़क देवे आपको आउ थे रिभाइज मुदेवि देन आसला पे देख साइंस टोटल आम साइंस के ना साइंस ला टोटल 35टा क्लास 7 आउ एथ मिसिकी क्लास 7 17 ये 18 बुझिपार्च ये देख 5 लाख रखा जाइए तो 8 5 पे 40 कि आम टोटल टोटल केत अच्छी टोटाल अच्छे 35टा तो मुझे आराम से आपको एंड करी ये 8 दिन मध्य जदि मुझ प्रत्येक दिन 5 लेखा जब चैप्टर पढ़ी बेले
ठीक से प्रकार एस एस टी जो अच्छी पे मैंने देख एस एस टोटाल कैसे होगा ना 21 12 33 है मुझ पर डे जी एम जब 5 लाख चैप्टर पढ़ी तो आराम से कवर करपरि यही 8 दिन मध्य। ओके तो एस एस टी पे पूरा बराबर हो जो मेड कह गला पे मेड को तुम प्रिपेरेसन किपर कर ना देख तुम आ पूर्व 4 दिन पूर्व प्रिवियस ईयर क्वेश्चन को आनालाइज कर तुम सिलेबस अनुजाई मेड्र जो जहाँ भी किसी अच्छी तार प्राक्टिस सेट आ सहित किसीटा जो प्राक्टिस जो दे पाने जहाँकि तुम जो गाइड बुक तुम प्रतिदिन 3 घंटा लेखे जब प्राक्टिस कर तेज तुम पूरा तुम तुम जापर जो प्रश्न कौ टाइप आसबार अच्छी अल्प समय तुम ताको समाधान पार। ओके तो पे मेड को क्वालिफाई करने तुमको तुम प्राक्टिस ही तुमको साहय कर मीनस तुम जिते अधिक अभ्यास कर तुम प्रश्न पढ़ु पढ़ु तुम तार उत्तर से शीघ्र दे पार। ओके तो ये प्रकार किसी टाइम टेबुल अच्छी आशा करहत रूपे एकदम क्लीयर हो पार आम जब पार तेज पे स्क्रीनशॉट उठे दियो जहाद्वारा तुम को प्रिपरेशन करें बहुत सुविधा हे। ओके मन रख लास्ट 3 दिन तुमको निहत रूपे सांपल पेपर प्राक्टिस कर। ओके तो मुझ तुमको यही तारीख बेलू तुमको प्रोवाइड करदेवि आउटे मन रख एग्जामिनेशन जब हम 30 तारीख जो हम तार पूर्व दिन मुझे तुमको लास्ट टीप गोट देवी जोटा कि तुमको बहुत हेल्प कर तुम्हें किपर एग्जामिनेशन को एपियर कर एग्जामिनेशन समय निजर मानसिकता को कौ प्रकार रख जहाद्वे तुम बराबर मन मन रखिपार ये लास्ट 12 दिन में जहाँ भी किसी पढ़ीच। ओके तो ये जो 12 दिन जो प्रिपेरेसन तुमको मो तरफ बेस्ट ऑफ लक अटे तो निहत रूपये 12 दिन को फॉलो करो पूरा स्ट्रिक्टली फॉलो करो आहत रूपये जो मैंने स्ट्रिक्टली फॉलो करते हैं 100% से निहत रूपये एनएमएमएस को क्रैक करेंगे। ओके धन्यवाद।